प्लान है। आज के लोग पे हम जा रहे हैं कोप पार्क। इनायत कह रही थी पहले हमने पार्क जाना था, पर मैं कह रही थी मुझे चीज़ी भी लेनी है। तो पापा कहते हैं मेरा कार्ड ले जाओ और इसको चीज़ी ले दे। मेरे मैंने कहा मैंने भी लेनी है, इसलिए हम कोप पे भी जाएंगे और आपको दिखाएंगे। देखिए आप बहुत बारिश हो रही है और आपने मेरी वीडियो को नहीं सब्सक्राइब किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, भूलना ना। और देख ही सकते हैं बारिश हो रही थी, हमने कहा नहीं बनाते, पर आज के लिए हमने बनाए हैं। देखिए तो तेज होगी मेरे ख्याल में, पर नहीं बनाते, पर आप कह रहे हैं तो बना लेते हैं। चलो चलते हैं। और आज मैंने वाइट शर्ट, वाइट मेरी ये मैंने एक मेरी जर्सी है, जर्सी नहीं है, एक कोट है। और नाया ने भी यही पहना, क्योंकि जब बारिश हो रही है तो ठंड लगेगी ना हमें। और ये मेरी पैंट वाइट, मैंने साइड से वाइट डाल ली है ना, कैसी लग रही है। पोनी भी वाइट डाल दी, पर पोनी के साथ वाइट नहीं थी। चलो चलते हैं, चलो। और इनाया ने बैग डाला हुआ, ये स्कूल जा रही है। इससे बहुत प्यारी होती है। और इसका मेकअप देखिए, हाँ हम आज मेकअप करके आपको दिखाएंगे। हम आपको नीचे भी दिखते हैं, नीचे ही आपको दिखाई देते हैं। सॉरी, दोबारा मैं इस वीडियो पे कह रही हूँ, ये इसको इग्नोर करना, क्योंकि हमारी स्किन बहुत पुरानी हो चुकी है। हमारे नई कार की इतनी पुरानी नहीं, वो प्यारी है। हम तो बताएं, इसमें जब कुछ बना नहीं हुआ था, इसमें बी बना था। अब ऐसे किसी ने बी बनाया तो हट गया। ऐसा लग रहा है किसी पास देखो ना, लग रहा है किसी ने लकीर मारी है। मैंने पास से देखी, आपको भी दिखाऊं पास, है ना, कुछ लग रहा है ना लकीर मारी। अब इसकी उतर गई है, हमें एक दिन फंसे थे ना इस लिफ्ट पे। मेरा तो साइज बंद हो गया इस पे ये वाली लिफ्ट पे हम फंसे थे। मेरा तो सब मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया, प्लीज सब्सक्राइब कर देना प्लीज। मैं इसलिए तो आपकी भी वीडियो बना रही हूँ, आप सब्सक्राइब कर रहे, ये क्या बात हुई। प्लीज करना जरूर। हाँ, अब हम जा रहे हैं बाहर। और मुझे बारिश का दिन कभी भी नहीं पसंद, क्योंकि लिए बारिश के दिन पे जाओ ना तो बंदे को पता नहीं क्या हो सकता है, लगता है बंदा अकेला ही है यहाँ इस दिन पे। मुझे बारिश का दिन नहीं पसंद, पता नहीं क्यों। मुझे एक बात का दुख हो रहा है, क्योंकि जब स्कूल जाने लगे तब बारिश हुई, तब भी हमें स्कूल जाना ही है ना। और वहाँ तो मैंने स्टॉप पे स्कूल जाना है, और मुझे बर्फे पड़ी तो क्या होगा, मुझे बहुत ठंड लगेगी, आपको बता माय गुडनेस। यहाँ देखिए गाड़ी है और विले है बहुत, विले है, गाड़ियाँ भी बहुत। मैं दोबारा कहा था, पर मैंने गाड़ी दोबारा पे नहीं कहा था वहाँ से लेके वहाँ तक है। और यहाँ पार्किंग होती है ना, वहाँ भी लगती हैं, यहाँ भी लगती हैं, वहाँ भी लगती हैं। मेरे पापा अपनी पार्किंग लगाते हैं। नया जगह कितनी पाई लगी, पाई लगी, पाई इनाया है। और इनाया मामा की बहुत लाडली है, मेरा तो सारों की लाडली है। कोई भी नया को देख लेगा ना, वो कहेगा है कितनी प्यारी लड़की है, उसको चुम्मी जरूर देगा। ये कि नाया बहुत स्वीट है, आपको भी दिख रहा है ना नाया की स्वीटी। पहुंचने वाले हैं पार्क, बस वो है, वो आपको तो पता चलेगा, मैं उसका कह दूंगी, आप उससे आगे चले जाएंगे, इसलिए मैं आपको वहाँ मिल। देखिए गाइस कितने बच्चे हैं। पहले तो इस टाइम बहुत थोड़े होते थे, रात को ज़्यादा हो गया है। मुझे नहीं पता इतने ज़्यादा कैसे हो गया है। यहाँ तो सारे अरबी का तो मेला लग गया, अरबियों का। हमें नहीं आना चाहिए, तो बारिश शुरू हो गई है। ये छतरी है, बैक साइड अटक गया। चलो हम छतरी को खोलते हैं, तो बारिश हो गई है ना, शुक्र हम छतरी लाना। नाया मैं तो देखिए हम अब छतरी के अंदर कैद है। और
बहुत मुझे छतरी लेने की जरूरत क्यों थी, क्योंकि नाया ने जो छतरी लेनी थी 5 minutes later. बैग पकड़ा दिया है और अब ठंड हो गई है तो मैं दूसरी जैकेट डाल रही हूँ। आपको पता है यहाँ ठंड हो जाती है, कभी गर्मी हो जाती है और ठंड हो जाती है। और ये ज़ेब्रा क्रॉसिंग है, जब ये ना होए ना तो बंदा गाड़ी रोकती नहीं है, वो बंदे को मार देती है। और जब ये हुई ना फिर बंदा जा सकता है। अब नाया अपना बैग की तरह पकड़ो, मुझे भी कोट डालना है क्योंकि मुझे बहुत ठंड लग रही है। पता नहीं ये कोट ना थोड़ा मोटा है, इतना भी नहीं है पर मोटा है, इससे मुझे सर्दी नहीं लग रही। इतनी सर्दी है ना तो अभी नया पूरा आउटफिट लग रहा है। अब इनाया तो बहुत आराम से कौन सी स्वीट हुई है। इनाया तुम भी तो उन लोगों को हाय करो उन्हें खाली मुझे नहीं देखना, तुम्हें भी देखना है। हाय हाय बोलो और कहो मेरा नाम इनाया फातिमा है। इसकी आवाज आपको नहीं आई होगी, दोबारा कहती हूँ, दोबारा बोलो मेरा नाम नाया फातिमा ऊंची आवाज से। नहीं शेरों की आती है, यही बात मैं अपने ध्यान में चली, किसी को देख के डाल दी है जरूर। ना के दोबारा बोलती है ना, उसके आगे जो दुकान है हमने वहाँ जाना है। मैं दोबारा कहती हूँ, मैं दोबारा कहती फिर ना शायद आपको इनाया बोलो ऊंची आवाज से मेरा नाम इनाया फातिमा है। ये तो बहुत सारी नया हमारी गाइस है, वो तुमसे भी मिला जाते हैं। देखो वो तुमसे मिला जाते हैं, चलो बोलो एक बार हेलो। नहीं कुछ गाइस ने बुरा तो नहीं माना, बोलो हेलो गाइस, बोलो। अच्छा बोलो मैंने अपनी इस तरह की जैकेट डाली है, बोलो। नहीं आपने जाने लगी है। पर ये देखिए पहली बात कितनी प्यारी और गाइस में मैंने गाड़ी दिखाई थी ना, मुझे क्या पता था वो टैक्सी है। मुझे कहा टैक्सी नहीं है, टैक्सी पे सुबह चले जाते हैं ना, रात को जाते हैं, सुबह वापस आते हैं ना। तो वो बंदा टैक्सी चलाता है, उसने सुबह वो सोया हुआ है और मुझे वो मोबाइल देख रहा था शायद, मुझे नहीं पता। मैंने कहा देखिए आपको दिखाने वाली वो मुझे लगा, मैंने देखा उसको वो एक पाई बैठा था। माय गुडनेस, शुक्र से देख नहीं लिया। नया ऐसे ही हो सकती है अब। चलो नया को हमने हम चल सकते और नया खाने पीछे से भूख रहे थे, देखा हमने ध्यान चल मेरे बाल खींच लिया, बारिश शुरू हो गया तो तेज हो गया। नया ने छतरी ली और आदमी छतरी दे नहीं रही, अलग कोई केड़ी लड़की चल रही है ना यार। तो क्या पता नजर पे नहीं कुछ आ रहा पीछे से, अब पीछे आदमी चल रहा है। हम इससे कैमरा क्यों बंद किया, क्योंकि यहाँ जो बुरे आदमी होते हैं ना वो पुलिस को उन्होंने तस्वीर को निकाले ना तो वो पुलिस को बता देते हैं, इसलिए हमने कैमरा बंद किया। क्योंकि स्टूडेंट का मुझे का आपको पता ही है, हमने एक हफ्ते बाद ना 2 हफ्ते बाद पाकिस्तान जाना है। मेरी ये भी जेब है, मुझे से नहीं पता था, इससे मैं अपनी कोई दूसरी कैंडी डाल सकती हूँ। चलो बहुत तेज हो गई है, हम आपको शोर पे मिलते हैं, बाय बाय। नहीं द्वार काटो इस मार्केट के साइड में मार्केट पहुंच चुका है, मार्केट के साइड से लेते हैं। ये टर्नल है, ये देखो अभी बोला सारा वो है। अभी स्लाइम where are you? और ये नया ने पकड़ा था, खरीद रहे हैं। ये जो कैंडी होती है ना, दो में कौन सी होती है ना, ये खट्टी तो नहीं होती पर खट्टी तो होती है, ये बहुत खट्टी होती है। और ये कैंडी कभी भी ना लेना जब आप यहाँ, ये कैंडी बहुत खट्टी होती है। और ये तो लेने का भी ना सोचना, इसका तो लेने का दिमाग पे आइडिया भी ना आना।
ये कैंडी खा लेना, आपका ये खट्टा से बढ़ जाएगा। ये एक मेरी है और ये टॉकिस्ट और ये आई बॉल। चलो अब हम नया 2 मिनट अभी ये खाते हैं। प्यारे फूल लगे और हमने अब ये लिया है तो अब इसको खोलते हैं। चलो इनाया तुम्हें खोल के देती, पर मैं अपना खोलूं। तो गाइस बहुत बारिश हो रही थी तो हम चीज़ें लेके आए और मेरा वो वाला लॉलीपॉप है जो मैं लेके आई थी। तो यार बहुत बारिश हो रही थी इसलिए आपको दिखाया नहीं। तो आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगी हो, लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। बाय बाय।